Okay, I'm starting this record. It's called Inscription. This is a square. सारा ये टफ है, जरा कॉन्सेंट्रेट करना. दिस इज स्क्वायर इंस्क्राइब्ड इन अ सर्कल. द लेंथ ऑफ द स्क्वायर इज एल. साइड ऑफ एल स्क्वायर इज एल. एंड द सर्कल ऑफ एंड द रेडियस ऑफ द सर्कल इज एन आर. इफ आई आस्क यू फाइंड द एरिया ऑफ द शेडेड रीजन, आई विल आस्क फातिमा. Fatma gives easy. Fatma, what's the area of the shaded region, Fatma? Sir, are there any numbers? Like what's the... No, no, no. In terms of L and R, or in terms of purely R? R would minus... वो तो बात की बात है, बताओ. सारा आपको समझ में आ रहा है सवाल? हाँ सर, समझ में आ रहा है. ओके, समझाएं मुझे. सर, ये हमें बेसिकली आप ये पूछ रहे हैं ना कि इसका एरिया जो हमारा स्क्वायर के बाहर का जो रिमेनिंग एरिया है वो हमारा क्या होगा. दिस इज व्हाट यू आर आस्किंग. हाँ, remaining area. This remaining is a square. Inscription का मतलब होता है exactly fitted. So the area of the shaded region is, you get four shaded regions, four regions all same. If you do area of the circle minus area of the circle minus area of square, divide it 1, 2, 3, 4. You want one of them. Theory. ओके सारा एंड फातिमा, सर ये रिपीट कर दे. मैं आई थिंक मिस कर दिया. एरिया ऑफ, बेटा अगर मैंने चारों शेड किए होते तो आंसर क्या होता? एरिया ऑफ सर्कल माइनस एरिया ऑफ स्क्वायर, करेक्ट. मुझे चार नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ एक चाहिए. तो मैं क्या करूंगा? डिवाइड बाय सारा. एक चाहिए, चार नहीं चाहिए. समझ गई. तो जवाब तो दो ना, फिर समोसा खाना शुरू होगी. Okay, so what we're going to do is that we understand the area of a circle. Area of circle is pi r squared minus area of square is L squared divided by 4. Now, they, in terms of L and R, to answer aa gaya. Kuch bhi nahi karne ki zarurat. Agar same in terms of R ka hai phir, then you look at this, then you look at this, and you look at this. You say, oh my God, L, L, R. This is 2R. So 2R, सारा कॉन्सेंट्रेट, ये नहीं मिलेगा आपको कहीं. 2R, ये 2R's है. This is the Pythagoras theorem. 2R, whole thing squared, is equal to L squared plus L squared. Pythagoras theorem. 2L squared is equal to 4R squared. अगर तुम्हें आंसर इन टर्म्स ऑफ आर चाहिए तो एल को सब्जेक्ट बनाओ. एल स्क्वायर इज इक्वल टू 2R स्क्वायर एंड एल इज इक्वल टू 2R स्क्वायर द रूट. आर स्क्वायर का रूट क्या होता है? आर, वो बाहर आ गया और अंडर रूट 2 रह गया. सो योर एल इज नाउ इक्वल टू आर अंडर रूट 2. सारा आवाज आ रही है या नहीं आ रही? समझ में भी आ रही है सर, ठीक है. ओके, so I understand. If they ask me the answer in terms of R, Fatma, Gardezi, Bajdan, Khizr, Talha, and Ahmed Adnan. Ahmed Adnan especially. Ahmed Adnan, samajh mein aa raha hai Jani? Yes, sir. Okay, what we're going to do now is that we will understand that L will be made the subject because you want the answer in terms of R. So in this question, we do pi. Board mitaiye, wo board mita de. So the question theoretically remains the same.
It is the manipulation that is important. Pi r squared minus l squared divided by 4. That is the shaded region. Okay. But tumhara l kya aa raha tha? Your l was studying out to be r under root 2. Pi r squared. You want the answer in terms of r. So you replace the l. Minus l is equal to this. L is equal to this. But l squared is equal to 2r squared. Wow. So l squared, see the replacement karo. 2r squared. Divide by 4. So it becomes pi. Now remember, I take r squared common. I will get pi minus 2 over 4. Guys, this is the actual answer. I'm giving you 1 minute to do this entire thing again. 1 minute. This is your theoretical answer in terms of pi and L. This is what your L turns out to be, because you want to give the answer in terms of R. So you replace the L. So L squared aa raha hai. L squared ki value 2R squared hai. Yahan 2R squared likha aapne. Aapne simplify kiya aur ye answer aaya. You got a minute. 1 minute, guys. Do this. Please do it again. I don't want anything from you today. Just do this. Fatma, can I ask you a question, beta? Yes, sir. Fatma, do such questions come in your exam? No. You think so? I mean, they used to come like back in like 8th grade, 9th grade, but like Yeah. Ye manipulation hai. Iska actual game algebra hai. Theek hai? Do it. एरिया तो वॉल्यूम वॉल्यूम तो बड़ा आसान चीज है ठीक है आई एम मेकिंग यू प्रैक्टिस सो दैट यू गाइस कैन सिलेक्ट योर चॉइस ऑफ आंसर वी जस्ट गॉट 10 मोर मिनट्स बिफोर वी लीव बिफोर फातिमा रन्स अवे एंड गोज टू पार्टी ओके सारा हो गया जी सर सारा ये 3 दफा खुद करेंगे आप ठीक है ओके But मुझे आप कह रहा हूं नो आई वॉन्ट दी आंसर आई हैड द शेडेड रीजन शेडेड रीजन इज पाई आर स्क्वायर माइनस एल स्क्वायर बट आई वॉन्ट दी आंसर इन टर्म्स ऑफ एल अब क्या करोगे सो डिवाइड बाय 4 था सो व्हाट डू यू हैड 2r स्क्वायर इक्वल टू एल स्क्वायर R squared is equal to L squared divided by 2 and R is equal to 1 over the square root of L squared divided by 2 which is actually equal to L under root 2 under root half and R squared is equal to L squared divided by 2. So you write it down here. Pi R squared is now going to be replaced by L squared divided by 2 minus L squared over 4, which will now be, take L squared common. You have half pi minus 1 over 4. This is the answer. Okay, do you understand everyone? L squared common liya, half pi aa gaya minus 1. Fatma? Yes, sir, I got it. Today wasn't a total waste of time, was it? No.
ओके, ये मैनिपुलेशन करना है बच्चा, ये आ जाता है, ये किसी ना किसी फॉर्मेट में आ जाता है अलजेब्रा का. Although we are not doing algebra right now, but it's actually purely algebra. अच्छा, इसका एक और पार्ट रह गया सारा, and I'm Fatma, then you guys can leave. ठीक है, you can leave Fatma. Okay, board पर आओ. The next question is the opposite of what you just saw. Indeed, your diagram was this. ये copy कर लिया सबने, Fatma? Yes, sir. Okay, Sara? Ahmed? Yes, sir. Okay, good. Okay, मैं ये रोड छोड़ दूंगा अभी. I want to do last question ताकि ये Fatma भाग जाए, ठीक है? ताकि इसका आज का दिन जाया नहीं हो. The other question is square ke andar circle. Okay? इस केस में सबसे पहले आप यहां सर्कल का सेंटर बनाते हैं, इसको आर लिखते हैं और इसको भी आर लिखते हैं. ये आपका लेंथ बन गया. इस केस में शेडेड रीजन ये है. फातिमा, एरिया क्या होगी शेडेड रीजन की? एरिया ऑफ स्क्वायर. शेडेड रीजन क्या होगा सारा? एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस सारा. यस सर. मर गई. सेम होगा, सेम होगा ना. हाँ, फोर जो हमने पहले किया, जैसे हमने पहले किया था. मैं पूछो, थ्योरी बता दे यार. पाई आर स्क्वायर माइनस एन. ओ भाई, ये स्क्वायर माइनस सर्कल होगा. स्क्वायर बड़ा है यार. स्क्वायर माइनस 0.3. यस, ओके. पहले हमने क्या किया था? उल्टा किया था. सर्कल माइनस स्क्वायर. इस दफा क्या है? स्क्वायर माइनस सर्कल डिवाइड बाय 4. ओके, स्क्वायर इज इक्वल टू. माय माइक वाजंट वर्किंग, सो आई डोंट नो व्हाई. आई एम सॉरी बेटा. My mic wasn't working. I tried to answer, but my mic wasn't working. नहीं फाटा नहीं. I was talking to Sara right now, बेटा. Not sure. ठीक है. So it's L squared minus pi R squared divided by 4. Okay, मैं Sara से बात कर रहा था. ये सो जाती है Sara. ठीक है. So it's L squared minus pi R squared divided by 4. So what do we understand? We got the answer in terms of L and R, but what do we want the answer in terms of L? Okay, so एक काम करते हैं, L is equal to 2R. L is equal to 2R. And R is equal to half of L. So we have both substitutors here. If you want in terms of L, we need to substitute the R. R is equal to half N. L squared plus pi half L whole thing squared divided by 4. Which is equal to L squared plus pi 1 over 4. Times of L squared divided by 4. L squared common ले लो, is 1 plus 1 over 4 pi over 4. It's called manipulation, data manipulation. It's next, if you want it in terms of R. Sir. जी जान. आपने यहाँ plus क्यों लिख दिया? L squared plus pi क्यों कर दिया? कहाँ 10 लिखा है? वहाँ पे देखें, right पे. प्लस लिख दिया, ये पूछ रहे. मैंने कहा 10 लिख दिया. यार बड़ा फर्क पड़ा मेरे खानदान पे. यार कैसी बातें करो, बच्चों वाली बातें कर दो. क्लास 11 क्लास किया है ना, बच्चों वाली बातें छोड़ दो यार. अच्छा, नेक्स्ट पार्ट. सॉरी, थैंक यू फॉर करेक्टिंग मी. नाउ नेक्स्ट पार्ट इज आई वांट इन टर्म्स ऑफ आर. तो ये लिखेंगे एल स्क्वायर्ड माइनस पाई आर स्क्वायर्ड डिवाइड बाई 4. आर यू विद मी? L squared minus pi R squared divided by 4. But we want in terms of R, so we need to make L the subject. L kya ho jayega? 2R. 2R whole thing squared minus pi R squared divided by 4. That's 4R squared minus pi R squared divided by 4. Let's take the R squared common. That's 4 minus pi. Woo! Answer.
do this. You have 30 seconds to do this. Jaldi se. Do this yourself. Please don't copy it. Do it yourself. Sara, chhapna band karo. Yes, sir. Pata hai mujhe Sara tumhara. Sir, can I start it? Fatma, you are excused. Thank you very much for giving you my precious time. You should just have informed me a little earlier. तो मैं वो मैथ की क्लास में जरा सा एक एग्जांपल कम कराता हूं उनको. मैंने कोई 15 सवाल कराए उनको. ठीक है, सही. थैंक यू. वो भी आई हैव अ क्लास एट 3:15 तो मैं उसको फुल बैकअप के साथ स्टार्ट कर देता. चलो, नो प्रॉब्लम. बट आई गिव यू द असाइनमेंट. ओके, अल्लाह हाफिज़ फातिमा. या या, आई विल डू इट. आई विल डू इट. बाय बाय. गुड गर्ल यार, अच्छा बच्चा है. सारा जी सर, सारा आपने शिजा को इनबॉक्स करना है, हारिस को इनबॉक्स करना है, और आपने क्या नाम उसका, वजदात भाई का नाम क्या है, शाजिब को इनबॉक्स करना है. अब आप लोग अपना ग्रुप अलग बना दे. ठीक है, ओके. जीमैट मैथ की क्लास, जीमैट जीआरई की मैथ क्लास अलग होगी और उसकी क्लास अलग कर देंगे. ठीक है, तो उन लोगों को मैं डेटा मैनिपुलेशन करा दूंगा, वो करा दूंगा, जीआरई ग्राफ्स और जीआरई करा दूंगा. ग्राफ्स के लिए तो कॉमन क्लास होगी आप लोग सबकी. ठीक है, ग्राफ्स के लिए कॉमन क्लास ले लेंगे. आप लोग सबका ना टाइमिंग बड़ा कंफ्यूजिंग हो गया. मैं सोच रहा हूँ रात के 10 बजे के बाद ले लूं क्लास, सारी ट्यूशन खत्म करके. तला, गुड आइडिया. जी सर. 10 बजे फ्री होते ना सब? सारा आप फ्री होती है 10 बजे? दो सेकंड बेटा, भी ये पहले कॉपी करने दो उनको. ये आपके सामने खातून भी है ना, वो स्लो है. आपने करना है ये भाई, ये वाला करना है. अच्छा, एक अब करना है, अब लेक्चर हो गया है. डड्डू, ओके. आपको सबको असाइनमेंट दे दी है, पेज नंबर 230 से लेकर 235, पेज नंबर 230 से लेकर 235, ये सबकी ड्यू है, सबको करना है, और फ्रॉम द जी आर ई जी मैट बुक. ओके, फ्रॉम जी आर ई जी मैट बुक. ओके, सर मेरा लास्ट प्रॉब्लम नहीं करवाया आपने. मैं भी करा रहा हूँ बेटा, सब करा रहा हूँ, सारे पीएससी करा रहा हूँ. ठीक है, आर यू ऑल रेडी? लेट्स स्टार्ट द पीएस नाउ. लेट्स स्टार्ट द पीएस. बुक दो ना, बोर्ड देना सारे.
जल्दी करते हैं। एक और ओके लेट्स स्टार्ट पीएस लिस्ट पेज नंबर एक रह गया था, क्वेश्चन नंबर एट रह गया था, इस लड़की का क्वेश्चन नंबर एट रह गया था, उसके बाद में वैशाख की लिस्ट लेते क्वेश्चन नंबर एट। ओके अच्छा क्वेश्चन नंबर एट सारा मैं बाद में कराऊंगा आपको, ठीक है लेटर। नेक्स्ट और कोई पूछे और कोई सवाल वजदान बोले लिस्ट निकाले। वजदान वजदान पेज में 190 मेरे में म्यूटेड हो गया, पेज में 191 क्वेश्चन 7 क्वेश्चन 10 191 क्वेश्चन नंबर 7 एंड क्वेश्चन 10 ओके और 192 पे क्वेश्चन 11 192 पे क्वेश्चन नंबर 11 और बस ओके सारा तरह मैं बाद में बताऊंगी आपको, अभी मैंने कुछ वो मैंने मार्क नहीं लिखे नहीं है, मैंने अभी मैं लिख लूंगी। वेरी गुड वेरी गुड, बड़ा ऑर्गेनाइज कर लें सारे पेजेस करने आपको। जी बोले पेज नंबर 191 प्लीज ओपन पेज नंबर 191 क्वेश्चन नंबर 7 191 क्वेश्चन नंबर 7 191 क्वेश्चन नंबर 7 ओके ब्रिलियंट वेरी गुड क्वेश्चन वेरी गुड क्वेश्चन। दिस क्वेश्चन इज सेइंग दैट we have a line L1, we have a 90 degree here, another line X, angle X, we have angle Y, and we have line number 2 and line number 3. Okay, ye line number 1 hai, theek hai? If the figure above x is equal to y, okay, how can two lines, okay, everybody understand this. If this is so, x is equal to y is correct. This is 90. Then this must be 90 as well. This must be 90 as well, vertically opposite. And this must be 90 as well. And because if this is so, x y ke barabar hai, to y hume pata chal gaya 90 hai. Y is 90. So x is also given as 90. So if x is, because x is equal to y, so x is also equal to 90. And when that is 90, so this is also 90, 90, 90. So one thing is sure, L2 is parallel to L3. Statement number one is correct. Dobara start karo, Sara? Khizab? Ahmad? Yes, sir. x is equal to y कहा है और ये 90 है, 90 का मतलब ये कि स्ट्रेट लाइन है तो ये भी 90 होगा और ये भी 90 होगा, ये भी 90 होगा, वर्टिकली ऑपोजिट भी होगा 90 90, तो y भी 90 है, y 90 हो गया उसको लिखा x is equal to y तो x भी 90 है, अगर ये 90 है तो ये भी 90 90 90 है, so we know one thing for sure, x y line 2 is parallel to line 3 and line 1 is perpendicular to line 2, statement number 2 भी सही है। स्टेट नंबर वन तो सही है, दे आर बोथ पैरेलल। स्टेट नंबर टू कहते लाइन वन इज परपेंडिकुलर टू लाइन नंबर
2. Line 1 is perpendicular to line 2. Correct. ये भी करेक्ट है. लाइन वन इज परपेंडिकुलर टू लाइन नंबर टू. करेक्ट करेक्ट. एनी परपेंडिकुलर वाला समझा देंगे जी. ये परपेंडिकुलर वाला समझा देंगे दोबारा से. ओके सेकंड खिजर राइट. खिजर परपेंडिकुलर मींस 90 डिग्री सर. क्या लाइन वन और लाइन टू 90 डिग्री है मिस्टर जी? हां रूल है, मैंने सिखाया था आपको. अगर आपको ये रूल नहीं पता तो आप मुझे बता दें, मैं आपको दोबारा एक लेक्चर दे दूंगा. ठीक है सही है. तो ये रूल है. दिस इज कॉल्ड, दीज आर कॉल्ड कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स. They are corresponding. And any line that intersects line 1 also intersects line 2. Any line that intersects line 1. Any line that intersects line 1 also intersects line 2. Now this statement is amazing. This statement is actually quite amazing. Aap log soch rahe honge ke इस ओके आई विल आस्क वजदान दिस क्वेश्चन. वजदान तुम्हें क्या लगता है? यस सर होगा सर. करेक्ट हो गया स्टेटमेंट. करेक्ट हो गया. अब मैंने पढ़ाया तो करेक्ट हो गया. पहले नहीं आ रहा था दिमाग में. नहीं सर इसमें समझ आ रहा था. मैं समझ आता मैं सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं. अच्छा नॉट राइट नॉट ट्रू. Any line that intersects line 1 must also intersect line 2. This is not true. This is not true. Any line that intersects line 1. उसने लिखा क्या है? सवाल तो पढ़ो जरा गौर से मजदान. कहते any line that intersects line 1 must also intersect line 2. क्यों भाई? Okay, okay, sir. मैं आ गया. सामने लिखा हुआ है भाई नॉट ट्रू है. अगर ट्रू होता तो मैं लिखता थ्री इज ट्रू. ओके जरा सा एंगल हो सकता है लाइनों का लेकिन फिर तो इंटरसेक्ट करेंगे जरा सा कोई. लेकिन अगर लाइन टू से पैरेलल कोई लाइन बना दोगे दिल नॉट इंटरसेक्ट लाइन टू. डू यू अंडरस्टैंड? बिकॉज वजदान इज नॉट अ फीमेल देयरफॉर ही इज अ मेल. डू यू अंडरस्टैंड? बिकॉज यू हैव टू लुक फॉर नॉट टू कंफर्म द स्टेटमेंट. Any line intersects line 1 must also intersect line 2. नहीं, line 2 ना intersect करानी हो, line 3 वो intersect line 1 तो कर रही है ना, कर रही है. Okay, we'll start. Sara? Okay, sir. Sara? Sara, समझ में आया या bouncer गया बेटा? Yes, sir. समझ में आया. Line 2, आप अगर कोई लाइन टू के पहले लाइन लेते हो इंटरसेक्ट नहीं करती. सारा बिलग्रामी समझ में आया? हाँ सर समझ गई सर. रिजल्ट समझ में आया? जी सर समझ आ गया. ओके अहमद डिड यू गेट इट बड़ा बेटा? यस सर. ओके डन. नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन 7 के बाद कौन सा क्वेश्चन नंबर 10 है? प्लीज लुक एट क्वेश्चन नंबर 10 एवरीबॉडी. ओह गॉड आर यू सीरियस? ओके लेट्स लुक डू क्वेश्चन नंबर 10. क्वेश्चन नंबर 10 पेज नंबर 191.
there's figure above. In the figure above, okay, we got 2-3 parallel lines. This is line one, this is line two, and this is line three. और ये एक एग्जाम्पल है, ये डी है ये बी है ये ए है ठीक है सी ये सी है ये भी सी है सारा बिलग्रामी याद है इस तरह का सवाल कराया था मैंने आप लोग को सारा आवाज नहीं आ रही सारा आपकी मुझे याद नहीं आ रहा आप क्लास में बैठी हुई है नहीं बैठी हुई सारा ये कहीं और कोई काम करी है नहीं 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 वो मैं वो तो हूँ मगर आप ये पूछे ना कि कराया पहले कराया था कि नहीं okay now what I'm trying to say is that what is he asking for he's asking for a plus b plus c plus d plus e acha do we have an e as well somewhere Before I go ahead, I need to pinpoint very carefully the parallel lines ki khas baat hoti hai. Observe this. This is A, B, C, D, E, F, G, H. This plus this is 180. This plus this is 180. Vertically are opposite. Vertical angles are opposite. Plus, they are both corresponding to the sun. They are corresponding. These one are corresponding to the moon. They are corresponding. These are corresponding to the See, and these guys are looking at the land. Okay, so this is equal to this, plus they are vertically opposite. So, in other words, is pure diagram ke andar maine mujhe kya samajh mein aaya? A, B, C, D, E, F, G. H मुझे ये समझ में आया कि A is equal to D, D and E are alternate angles, ये बराबर है, E and H are also equal vertically opposite. तो आठ में से चार सेम है और बाकी क्या है बाकी क्या है B is equal to C, C is equal to F obtuse है एक obtuse होता है एक acute होता है और F is equal to G oh and it doesn't matter even if you have 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 it doesn't matter what you need to understand is how many obtuse have you got an obtuse plus an acute is equal to 180 now see what he's asking for He's asking for, if he says D is a, let's add, see how many acutes we got. We got one acute and two acute. Okay, we got two acute angles. How many obtuse have we got? Obtuses are hashes. Two hash, three hash. Three obtuse. Now please understand this, my friends. Two acutes and two
acutes plus two obtuses will make 360. Because one acute and one obtuse make 180. So two acutes and two obtuse make 360. But we still have one obtuse to be added. Oops. We don't have a angle. इस कॉन्सेप्ट की खास बात यह थी कि यार मेरी जान के टोटे अगर तुम लोग के पास एक 60 होता तो ये 120 होता, ये 120 होता, ये 60 होता, ये 60 होता, ये 120 होता, ये 120 होता, ये 60 होता, एक एंगल पता होना चाहिए था तो बाकी सब निकाल लेते। इसमें तुम्हारे पास अगर पैर भी बने होते, अगर वो पूछता व्हाट इज ए एंड ही वुड हैव सेड, उसने पूछा ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई, आई एम सॉरी आई एम गोइंग टू सर्कल द ऑब्ट्यूस हियर, ए इज अक्यूट, ओके आई एम सर्कलिंग द अक्यूट्स, एक अक्यूट ये है और एक अक्यूट डी है। अब मैं बॉक्सेस बना रहा हूं ऑब्ट्यूसेस में, एक दो, ये दो मिला के 180 होता और ये दो मिला के 180, यार इसको ई को कैसे निकालोगे, उसने दिया ही नहीं ना कोई वैल्यू, अगर कोई वैल्यू दी होती है तो चलो मैं सबको निकाल लेता, मतलब नहीं था। सो यू द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज ई, इट कैन नॉट बी डिटरमाइंड फ्रॉम द इंफॉर्मेशन गिवन, हैड ही गिवन अनदर एफ, हैड ही गिवन अनदर एफ एन अक्यूट, से फॉर इंस्टेंस ही गिव्स दिस एज एफ और कहता नहीं एफ भी निकाल लो, तो फिर तो मैं क्या कहता 180 180 180 और मैं कहता नहीं 540 आंसर है। ठीक है वजदार, आर यू विद मी जानी? यस सर। ओके सो दैट इज द क्वेश्चन, इट्स अ मिलियन डॉलर क्वेश्चन। ओके इट्स अ मिलियन डॉलर क्वेश्चन, आई मीन आई एम सो इम्प्रेस्ड by this question itself, because इसमें total जो knowledge है ना, आपकी total knowledge आ जाती concepts की। So this is called a level 6 question. Sara? जी सर समझ रही। एक acute, एक obtuse, एक acute, एक obtuse, हाँ। लेकिन अखलौता बेचारा obtuse क्या करेगा यार? ये obtuse क्या करेगा? ये obtuse है ना? एक obtuse extra बच गया। E E का है ये वाला, इसको मैं डिटरमाइन नहीं करता। अगर मुझे एक एंगल देता 50 डिग्री देता तो ये 50 होता, ये 130 होता, ये 50 होता 130, 50, 130, 50, चलो ऐड कर सकता। और अगर वैल्यू भी नहीं दे रहा, सिर्फ मुझे एफ मांग लेता मुझसे, और फिर तो मैं कहता जी एक अक्यूट, एक ऑप्टिक, एक अक्यूट, एक ऑप्टिक, एक अक्यूट, 180 180 180 540। ओह या बेबी आई गॉट इट। ठीक है सो दैट वुड हैव बीन ग्रेट, that would have been great. Done. Got it? Any other question? Now, Vajdan asked me another brilliant question. That's question page 192, question number 11. Page 192, question number 11. I'm going to solve this question as well for you guys, okay? In 192, question number 11, this is the question. This is a much easier one. Okay? You give this as B. This is A.
A. He gave this as D. अब यहाँ रीडिंग क्या उसमें आ रहा है, एक सी और सी एक है और एक ई है, ये सी है, ये डी है, ये ई है, करेक्शन कर लो अपने पास, और ये एफ है. Now he wants to know that is A plus B equal to D plus E. A plus B is equal to D plus E. Vertically opposite है दोनों, yes. Statement number one is correct. Vertically opposite है. D A के बराबर है, E B के बराबर है. D is equal to A. B is equal to E. C is equal to F. They all vertically opposite. B plus E. B plus E is equal to C plus F. Is equal to C plus F. No. No. Must be true. He's asked you must be true. Must be true means wow. So you're going to say, hang on. Must be true means exactly true. Must be true means exactly true. So for something to be exactly true, you need to understand two things. Exactly true means B, C, he says C plus F. C plus F looks like obtuse. It's not must be true. So two is rejected. Look at three. थ्री कहता है ए प्लस सी प्लस ई बी प्लस डी प्लस एफ. ए प्लस सी, सी इज ऑब्ट्यूस, ए एंड ई, ई यस, ए प्लस सी plus F is equal to B plus D A C E. E है, sorry. A C E is B D F. This is equal to this, this is equal to this, this is equal to this. Correct. Correct. So one and three are correct. A D के बराबर है, B E के बराबर है, C F के बराबर है. Correct. So ये data आपने खुद लिखना है. So one and three are correct. One and three means C is correct. The answer to the question is C. So this is a pretty brilliant question. So anything else you want to do? अच्छा इसके अलावा we'll do further PS a little later. ठीक है, आई हैव टू से माय नमाज, मैं नमाज भी पढ़ी है. ओके, तो आप लोग एक और लिस्ट बना लें, मैंने आपको पेजेस दे दिए, आप लिस्ट बना लें, आप पीएस सेशन निकाल लें मेरे पास. ठीक है, इज दैट ओके? खजर, सारा, तलहा, वजदान, ओके. मैं आप लोग को ग्रुप पे मैसेज कर दूंगा, आप लोग एक लिस्ट निकाल लें, पेज नंबर दिस से लेके पेज नंबर दिस तक पीएस निकाल लें, और उसकी एक क्लास करवा देता हूँ. ठीक है, डन हो गया? एक लिस्ट निकालो आराम से, ताकि हम बैठ के एक लंबी पीएस कर लें. और कोई सवाल है वजदान तुम्हारे पास आज के लिए? एनी अदर क्वेश्चन? ओके, यू रन थ्रू द पेजेस. इसी पेज के ऊपर, पेज नंबर 192 के ऊपर, एवरीबॉडी, पेज नंबर 192 के ऊपर क्वेश्चन नंबर 192 का है. ओके, 192 पे क्वेश्चन नंबर 12 भी वॉच है. इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. सो आई लाइक यू टू अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन अगेन. जी जानी बोले, ये क्वेश्चन मैंने आपको आ चुका है पहली क्लास में. ये क्वेश्चन क्या किया था? हाँ, ये मैंने कराया था, मुझे याद है. ठीक है, इट्स अ गुड क्वेश्चन. बाकी आप लोग और पूछ लीजिएगा, अगर आपको फिर भी पूछने. अहमद, खिजर, सारा, तला एंड वजदान, जस्ट टेक अ लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस आउट एंड डू अ पीएस सेशन विद मी. वी विल कीप इट अ लिटिल लेट एंड इंशाल्लाह आई विल आस्क बाबा भाई टू अरेंज इट. हो जाएगा, ठीक है, डन. लेट नाइट हो जाएगी क्लासेस? नो प्रॉब्लम सर. Okay, thank you. Bye-bye. Have a lovely day. Bye-bye. Sir? Ji Jani? Aapne angles ki class rakh liye, kar diye? De diye. Angles ki classes pehle kara chuka hoon main ek dafa. Koi masla hai, if you want it,
You just have to say if just say it. Sir, SAT वालों को Angus की क्लास दोबारा करा दें या एक लेक्चर और दे दें तो मैं एक लेक्चर करवा देता हूँ तुम्हें ठीक है ठीक है सर करा दें प्लीज जो भी आपको कहना है आप मुझे WhatsApp पे मैसेज करें वो भी एक Angus की क्लास करवा दें या ट्राइंगल्स की क्लास करवा दें अगर जो ट्राइंगल्स नहीं किया ट्राइंगल्स किया है तो ठीक है नहीं किया तो बता दें आप मैं Angus की क्लास करवा दूंगा रिजवान ने भी की नहीं किया हुआ है रिजवान भी है हमारे ग्रुप में और शहजेब भी मेरे ख्याल से नहीं किया हुआ ओके ओके वजदान तो जिन जिन्होंने Angus के और पेजेस बता देना कौन से पेजेस से कौन से पेजेस ठीक है यू जस्ट नाउ डिमांड एंड आई विल डू इट फॉर यू ओके गाइस बाय बाय आज जरा मैं ऑफ ले लूं गला थोड़ा दर्द भी कर रहा है ठीक है थैंक यू बाय बाय जो जो चीज करनी है मुझे बता देना Kaiser anything else you want me to do Kaiser no sir not right now अच्छा I'll keep doing it तुम हमने से लिस्ट निकालो रन थ्रू द पेजेस ओके सर जो तुम्हें नहीं दोबारा करवाना है मुझे बता देना अभी एक हमारा जॉइंट टॉपिक होगा ऑन जॉइंट टॉपिक है इट्स ऑन ग्राफ्स वो सारे करने पड़ेंगे दैट्स वेरी टफ ठीक है बाय आई अपडेट यू गाइस डोंट वरी बाय